क्या आप भी गर्दन चटकाने की आदत में हैं? तो जरा सावधान हो जाइए। ज्यादा जोर से या बार बार गर्दन चटकाने से ब्रेन तक जाने वाली नस, जिसे वर्टिब्रल आर्टरी कहते हैं, डैमेज हो सकती है। अगर ये नस फट गई या इसमें ब्लड क्लॉट बन गया तो सीधा स्ट्रोक आ सकता है। कई मामलों में लोग सिर्फ गर्दन चटकाते चटकाते लकवे का शिकार हो गए हैं या उनकी जान तक चली गई है। कुछ सेकंड का आराम लेने के चक्कर में अपनी जिंदगी को खतरे में मत डालिए। ऐसी आदतों से बचिए और जरूरत हो तो एक्सपर्ट से सलाह लीजिए।